वो सीट गाइस, इस वीडियो को देखे तो आप हैरान हो जाएंगे। ये कुत्ता ने मगरमच्छ को पकड़ लिया यार, कैसे भी देखो पानी का चीज फिर भी होता है, कैसे पकड़ लिया। वीडियो बहुत शानदार और मस्त होता रहेगा, ये देखते रहना गाइस लास्ट तक। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दबा के लाइक करें। देखिए मगरमच्छ का हालत क्या कर देते हैं कुत्ता ने, बहुत शानदार और मस्त वीडियो गाइस। भाई है क्या कर दिया, इसको ऊपर चढ़ा दिया, आज उसको खत्म कर देते। किया तो दिया बेटा, दिया।